पेट क्यों बोलता है जब भूख लगती है? जब हमारे स्टमक में खाना नहीं होता तब हमारे दिमाग को सिग्नल मिलता है कि खाना चाहिए। इस प्रोसेस को हम हंगर पैंग्स कहते हैं। जब हमारे स्टमक में खाना नहीं होता तब वहां के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और इसी वजह से वो ग्राउल या गर्गल करते हैं। ये साउंड एक्चुअली एक तरह का कम्युनिकेशन है जो हमारे बॉडी के नर्वस सिस्टम से होता है। जब हम खाना नहीं खाते तो स्टमक के अंदर की लाइनिंग भी खुद को प्रिपेयर करती है खाने के लिए, और ये साउंड उसी का हिस्सा है। तो जब आपका पेट बोलता है, समझिए कि आपका बॉडी आपको कह रहा है, चलो कुछ खाने का टाइम हो गया है। ये एक नेचुरल प्रोसेस है और ये बताते हैं कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे काम करता है। इसलिए अगली बार जब आपका पेट ग्राउल करे तो समझिए कि आपका बॉडी आपको खाने की याद दिला रहा है।